Thank you so much, all the journalists and the reporters who have gathered here at our request. You have come for the service of the people. Today here, we want to talk to the people, inform the people that at this moment, it has become very clear that the BJP has totally become anti-people party. So, we from India Bloc and also from the United Opposition Party Forum of Assam, we have united to fight this election, this parliamentary election, to defeat the anti-people party, that is BJP. The people can no longer bear the atrocities, the oppression that has been carried out by the BJP. Therefore, we have now unitedly risen up to fight in this election, and I am the candidate for the number 6 Difu SD reserve constituency. I am standing as an independent candidate backed by APHLC, and the symbol of the APHLC is this. APHLC independent candidate symbol, Caesar Napit Kenchi. Here we are very happy to announce that not only the APHLC but other parties who are for the welfare and goodwill of the people, we have joined together here in Karbi Anglong, West Karbi Anglong and Dimahasaw or North Kachar Hills to fight in this election and to win it. Not only to fight, but we will win it. Because the BJP diluting the powers of the Sikh schedule, by diluting the power of the Sikh schedule, they have turned it into a general district. The general district is all right if the Dimasa people, the Kuki, Mar, Khasis, and other Jemi Nagas and all, if they have risen up to the level of the general people, we do not mind. But we are still backward. We still need some more time for rising up to the level of the general people. So we want the Sikh schedule to continue with all the powers that has been in it from 1951. Election is ordained or ordered or framed by political thoughts, by political means, by political aim. So we are fighting a political war. It is a war. It is a battle. Previously we fought, the people fought with guns and tarawals and weapons, other weapons. But now in a democratic country, our fight is in the electoral battle. It is a battle and we fight with our weapon, that is our vote. Vote is our AK-47. We do not want to have any violence. We do not want to pursue violent ways. We do not want to achieve our goal and our aim by violence.
we want to do everything democratically and through parliamentary struggle. So we appeal to all the people to join us here. We are here together, our Daniel Langtasa and the leaders, convener, and the leader of TMC. All this introduction will be done by him. I am speaking from our APHLC. APHLC is the strongest opposition party in Karbianglong and West Karbianglong. And it is also getting strong here with the help of our TMC and other independent candidates and other and AAP also, Aam Aadmi Party. They are also helping, and others who want to survive as human being, they all are with us. We are going beyond communities, tribes, and all other things. We are treating everyone equal, and we will serve the people equally. Thank you. तो अभी हम लोग का जो कैंडिडेट ने बोल दिया आप लोग सब समझ गया होगा. तो आज में हम लोग तृणमूल कांग्रेस दिमा हसाव कमेटी की तरफ से जो हम लोग का डिसीजन है वो आज में आप लोग के सामने में डिक्लेयर किया है. और किस लिए हम लोग एपीएलसी कैंडिडेट जे आई कतर जी को किस लिए हम लोग सपोर्ट करने का डिसीजन लिया है आप पूरा जनता को जानना मांगता है. तो कारण तो है हम लोग भी एक पॉलिटिकल पार्टी है, लखनऊ से हम लोग भी कैंडिडेट देके कॉन्टेस्ट कर नहीं सकता. लेकिन बीजेपी अभी जो वो लोग जो बदमाशी करके आया है अभी सबको आवाज़ दबाना मांगता, तो इसमें अगर अपोजिशन पार्टी लोग अलग अलग से खेलेगा तो जितना मुश्किल है. इसलिए हम लोग डिसाइड किया है कि हम लोग कैंडिडेट नहीं देगा. हम लोग सब यूनाइट करके एकजुट हो के APHLC जो कैंडिडेट है जो अभी कैंडिडेट के बीच में सबसे तगड़ा है और जो हिम्मत करके इतना साल से लड़ाई करके आया है, हमारे जो जय कथर जी और उनका जो टीम साथ लोग लीड करके पूरा सिख शेड्यूल के लिए ट्राइबल के राइट्स के लिए जो लड़के आया है हम लोग अच्छा लगा है. और ऐसे आदमी को जिताना लगता है बोल के हम लोग आज डिसाइड किया है और आप लोग सबको जनता के सामने में डिक्लेयर करता है. थैंक यू. थैंक यू सभी मीडिया फ्रेंड्स को. आप लोग आज यहाँ समय निकल के आया बोल के मैं बापूचित लंगटासा आम आदमी पार्टी डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट दिमासो का आज डिक्लेयर करता है कि आने वाला MP इलेक्शन में हम लोग आम आदमी पार्टी से इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जय खट्टर जी को हम लोग सपोर्ट करेंगे और हम लोग उसको जिताएंगे. और बीजेपी जो डिक्टेटरशिप गवर्नमेंट अभी चला के उसको हरा देंगे, क्योंकि देखो वो लोग हम लोग का कॉन्स्टिट्यूशन को बदलने चाहता है हम लोग का यहाँ का. हम लोग को डिक्टेटरशिप गवर्नमेंट और नहीं सकता है. और आप लोग का मीडिया के जरिए से हम लोग का आम आदमी पार्टी के सपोर्टर्स वेल विशर्स को हम लोग अपील करता है आप लोग आने वाला इलेक्शन में हम लोग को जय खादर जी को सपोर्ट करिए. हम लोग का अभी का इलेक्शन का सिंबल तो सीसर है, आप लोग इंडिया में तो खेंची बोलता है, बस यही जानना था. थैंक यू. तो दिमा हसाव का जितना लोग है सबको जुठाई चिबाई कलुम नमस्ते कार्डोम. तो आज बहुत ही इम्पोर्टेंट दिन है, क्योंकि आज यहाँ में अलग अलग पार्टी का TMC का आम आदमी पार्टी का और कोई कोई इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स और बहुत सारा अलग अलग आदमी लोग जुड़ के आया. हमारा जो APHLC पार्टी का कैंडिडेट हमारा ये लोकसभा इलेक्शन में श्री JI कथार जी को सपोर्ट करने के लिए हम लोगों सब आया है. तो हमारा तरफ से भी हम बोलता है कि जितना मेरा सपोर्टर्स वेल विशर्स है और मोस्ट इम्पोर्टेंटली थोड़ा आगे में जैसे आचिंग जी ने भी बोला और अभिजीत जी ने भी बोला, आज का दिन में जो सिख शेड्यूल के बारे में चिंता करता है, सिख शेड्यूल को बचाने के लिए
करने तो मांगता है लेकिन क्या करेगा वो सोच के नहीं मिलता। आप लोगों को वही अपील करने आया है कि जैसे हम लोग को कैंडिडेट ने बोला है ये एक टू बैटल है, एक टू फाइट है, लेकिन ये फाइट को हम लोग को बंदूक से नहीं, हम लोग को वोट से हम लोग को जीतने सकता है नॉन वायलेंट होके। तो आप लोग को हम अपील करता है कि हम लोग को जो कैंडिडेट है श्री जे आई कथार जी को, उसको आने वाला इलेक्शन में डिमा हासाओ से भी फुल सपोर्ट हम लोग देने के लिए, कार्बी आंगलोंग से भी फुल सपोर्ट मिल रहा है और हम लोग डिमा हासाओ से भी हम लोग सपोर्ट देने के लिए। हाँ, APHLC जो पार्टी है हम लोग को डिमा हासाओ में तो अभी ये पार्टी इतना एक्टिव नहीं है, लेकिन आज हम लोग ये जमाव जो हुआ है वो पार्टी पॉलिटिक्स से बढ़ के हम लोग को सोचने के लिए अभी लास्ट चांस है, इसलिए हम लोग सब आया है। हम आप लोग को एक टू पर्सनली एक चीज़ भी बोलना मांगता है। आज देखो हम लोग यहाँ में सब आया, आप लोग मालूम है कल परसों हम लोग का काउंसिल का इलेक्शन हुआ था और हाफलोंग कॉन्स्टिट्यूएंसी से हम एज एन इंडिपेंडेंट खड़ा हुआ, अचिंग जी इधर से TMC से खड़ा हुआ, बाबूजी जी इधर आम आदमी पार्टी से खड़ा हुआ। सोचने से तो हम लोग तो पॉलिटिकल राइवल्स है और आजकल का दुनिया में ऐसा हो गया कि जो पॉलिटिकल राइवल होता है वो तो दुश्मन, मतलब कभी दोस्त हो ही नहीं सकता। यहाँ में आज के दिन में कोई दूसरा पार्टी में वोट दिया बोलने से तो फैमिली का अंदर में भाग भाग हो जाता है, कभी बात नहीं करके रह जाता है। आजकल ऐसा हो गया गांव गांव में भी, टाउन टाउन में भी, आप लोगों भी मालूम है। लेकिन फिर भी हम लोगों कल परसों ही अलग अलग एक दूसरे के साथ हम लोग लड़ाई किया, लेकिन आज हम लोग एक साथ क्यों आया, एक साथ क्यों आया, क्योंकि हम लोग को ये जो इलेक्शन है ये हम लोग को लोकसभा में हम लोग को एक टू कैंडिडेट भेजना है। ये हाफलोंग का फाइट नहीं है, ये माहूर का ले नहीं है, हम लोग शेमखोर को ले एक टू लीडर नहीं चुनते है, अभी माइबंग वेस्ट के लिए नहीं चुनते है, जीनाम को ले नहीं चुनते है, खारतोंग को ले नहीं चुनते है। हम लोग उन कार्बी आंगलोंग और डिमा हासाओ का एक टू लीडर चुन के हम लोग उसको लोकसभा में हम लोग एक टू MP है हम लोग को खाली उधर भेजने के लिए हम लोग चुनते है। ये चीज़ हम लोग अच्छा से समझना है, इसलिए आज आचिंग जी खाली TMC का कैंडिडेट को TMC पार्टी को सपोर्ट करो बोल के नहीं आया है, आम आदमी पार्टी भी नहीं आया, हम भी नहीं आया है, बल्कि हम लोगों ने थोड़ा दिन पहले तो एक दूसरे के साथ अगेंस्ट में हम लोग लड़ा था, लेकिन वो अलग इलेक्शन था, ये अलग इलेक्शन है। हम लोग को एक रिप्रेजेंटेटिव चाहिए जो सिक्स शेड्यूल के बारे में बात करता है, और हम लोग का जो कैंडिडेट है बहुत लोग को मालूम नहीं होगा, इसलिए हम बताना चाहता है कि रिटायर्ड IAS ऑफिसर है। बहुत लकी है हम लोग को ऐसा क्वालिफाइड वाला मिला। आजकल का दुनिया में ऐसा हो गया कि जिसके पास पैसा है, जिसके पास क्रिमिनल रिकॉर्ड है, वो लोग ही मतलब लीडर बनता है, वो लोग को ही टिकट मिलता है, ऐसा हो गया। तो ऐसा होने से हम लोग को नया जेनरेशन को हम लोग क्या सिखाते हैं? कल अगर हम देश को सेवा करने मांगेगा तो हमको क्या बोलेगा बच्चा को, पढ़ाई लिखाई करो, IAS ऑफिसर बनो, उसके बाद में तुम पॉलिटिक्स भी मैं भी निकालने सकता, ऐसा बोलेगा ना? पहला से ही तुम डिमांड करने शुरू करो आदमी लोगों को साथ में, मर्डर करो, नहीं तो चोरी करो, नहीं तो ठीक से ब्लैक मनी जमा, उसके बाद ही तुम लीडर होगा। ये रॉन्ग मैसेज आज के दिन में हम लोग को जेनरेशन में जाते हैं, बोल के हम लोग को जेनरेशन यूथ लुकुन भी आज के दिन में मिसगाइड होके ऐसे गलत रास्ता में जाते हैं और हम लोग को पूछता है क्यों ड्रग्स लेता, क्यों ऐसा होता बोल के। इसीलिए आज के दिन में सबसे क्वालिफाइड हम लोग का कैंडिडेट, जितना पार्टी में से सबसे क्वालिफाइड कैंडिडेट हम लोग को रिटायर्ड IAS, कितना सारा डिस्ट्रिक्ट का DC बन के आया है, वो हम लोग के साथ में आज है। और पॉलिटिकल फील्ड में उतरने के पहले, रिटायरमेंट होने के बाद, IAS होने के बाद में भी हमेशा सिक्स शेड्यूल के बारे में अवेयरनेस देते आया है। हम खुद भी 2016 में याद है, हम भी उस टाइम में पॉलिटिक्स में नहीं उतरा था, लेकिन हाफलोंग में भी आया था एक टू अवेयरनेस कैंपेन करने के लिए, एक बार नहीं बहुत बार आया है। तब उस टाइम में हम भी उसका स्पीच सुन के बहुत चीज़ मालूम हुआ कि सिक्स शेड्यूल का क्या क्या पावर्स है। हम भी पढ़ा लिखा है, कभी कभी हम लोगों ने पढ़ा ही नहीं किया है कॉन्स्टिट्यूशन को, आजकल हम लोग शुरू कर रहा है। वो कितना साल से एक्सपीरियंस है, हमेशा फाइट किया है, वो लोग ने गुवाहाटी हाईकोर्ट ने भी, हाईकोर्ट में भी केस किया था जे आई कथार जी ने, उसका टीम ने, और हाईकोर्ट से जीत के भी आया और काउंसिल को एक ऑर्डर पास किया हाईकोर्ट के तरफ से कि अपना इलेक्शन रूल्स बनाने के लिए,
क्योंकि 1952 का बाद से हम लोग अपना इलेक्शन रूल्स बनाया नहीं आज तक, अपना इतना पावरफुल रूल्स है हम लोग को, तो ऐसा करके वो हमेशा फाइट करके आया है और इसलिए हम लोग का एक तो विश्वास है कि आने वाला दिन में भी अगर सिक्स शेड्यूल को लेके कोई एक आदमी बात करेगा तो कैंडिडेट जितना कैंडिडेट में से है तो यही कैंडिडेट बात करेगा बोल के हम लोग को आशा है, विश्वास है, और वो विश्वास भी नहीं तोड़ेगा हम लोग को, वो सब हम लोग को होप रख के यहाँ में बैठा है। तो इतना बोल के हम आप लोग को डीमा हासाव को जितना आदमी है वो लोग को रिक्वेस्ट करेगा कि आने वाला दिन में धीरे धीरे हम लोग कैंपेन भी करेगा, लेकिन आप लोग को नीटू बात समझो कि हम लोग का सबसे बड़ा कॉन्स्टिट्यूएंसी है एरिया वाइज, पूरा आसाम में, पूरा नॉर्थ ईस्ट में बोल सकता है, एरिया वाइज हम लोग का सबसे बड़ा कॉन्स्टिट्यूएंसी है। 3 डिस्ट्रिक्ट अभी कवर होता है ये डिफू लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी में, तो सब कोना कोना जगह में तो हम लोग का कैंडिडेट पहुँचने सकेगा भी नहीं होगा, लेकिन आज का दिन में हम लोग को जो मैसेज है वो पहुँचना बहुत ज़रूरी है। पंचायती सिस्टम यहाँ में अनकॉन्स्टिट्यूशनली हम लोग को डिस्ट्रिक्ट में डाल दिया 2019 से, हम लोग उन सब अलग अलग ग्रुप, अलग अलग पार्टी बोलो, अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन चिल्लाते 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 आज तक भी हम लोग का जो बीजेपी पार्टी रूलिंग है माया से भी वो लोग अपना उसको वापस नहीं लिया, वो लोग करना ही है ऐसा। 125th कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल में उधर में पूरा डाल दिया कि पंचायती राज सिस्टम अभी लागू करेगा बोल के, अभी वो राज्यसभा में प्लेस है। इस बार अगर फिर से हम लोग बीजेपी को वोट देगा तो वो लोग को पूरा फ्री एक टू मतलब पास मिल जाएगा कि अभी तो हम लोग पास कर देगा, क्योंकि अगर हम लोग को नहीं अगर वोट दे देगा तो मतलब हम लोग तो उसको एग्री कर दिया, तो 125th कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल में जो पंचायती राज सिक्स शेड्यूल में करेगा बोला उसको एग्री कर दिया होगा, तो क्योंकि ऑलरेडी वो राज्यसभा में प्लेस होके है, इसीलिए उसको प्रोटेस्ट अगर करना है तो हम लोग को अपना वोट से भी दिखाना पड़ेगा कि नहीं ये हम लोग को नहीं चाहिए, नहीं तो हम लोग को सिक्स शेड्यूल खत्म हो गया, खत्म पूरा हो गया आप लोग समझो। तो इसीलिए हम लोग को दुख है कि आज का दिन में बीजेपी भी बोलो कांग्रेस भी बोलो वो लोग इसके बारे में कुछ नहीं कर रहा है। 125th कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल में भी नो डाउट बीजेपी तो कर ही रहा है, लेकिन दुख का बात है कि 125th कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल में जो जो चेयरमैन है वो कमिटी का वो आनंद शर्मा वो तो कांग्रेस का ही MP है, तो इसलिए एटलीस्ट उसको तो समझना चाहिए था कांग्रेस MP को और इसको रोकना था, लेकिन वो भी खुद चेयरमैन होके उसको अलाउ कर दिया, तो आज के दिन में हम लोग कहाँ जाएगा, हम लोग को कौन नेशनल पार्टी कौन हम लोग उनको माया करता बोल के हम लोग इधर उधर हम लोग भटक रहा है। इसीलिए हम लोग को एक रिप्रेजेंटेटिव भेजना है, इससे APHLC पार्टी से आप लोग को इलेक्शन में 500 रुपया मिलेगा ना, 1000 मिलेगा ना, क्या 2000 मिलेगा, वो आप लोग मत सोचो कि हमेशा वोट में पैसा देके वो लेगा, वो मत सोचो। अगर हम लोग को सिक्स शेड्यूल बचाना है आज के दिन में तो हम लोग को एक टू स्ट्रॉन्ग एक टू मैसेज भेजना है दिल्ली में लोकसभा में, वो हम लोग का कैंडिडेट ही भेजेगा। इतना बोल के आप लोग को हम फिर से रिक्वेस्ट करता है कि 26 अप्रैल को आप लोग जब वोट देगा ये कैंची सिंबल में आप दीजिएगा, इंडिपेंडेंट है APHLC, अभी तक पूरा फुल्ली रजिस्टर्ड पार्टी नहीं है बोल के इंडिपेंडेंट होके आएगा, लेकिन कोई बात नहीं है, आप लोगों ये कैंची को आप लोगों याद करो, ये है सिंबल, और आने वाला दिन में आप लोग का सपोर्ट हम लोगों आशा करता है कि फुल सपोर्ट मिलेगा हम लोग को, और जैसे भी हम लोगों सक्सेस कराएगा ये सिक्स शेड्यूल को बचाने में। थैंक यू। आई वॉन्ट टू एड लिटिल मोर दैट वी विल फाइट अगेंस्ट CAA. CAA इज अ डिस्ट्रक्टिव लॉ फॉर अस, इट शुड नॉट बी इम्प्लीमेंटेड, इट शुड बी रिपील्ड। We also will fight against UCC. That UCC Act has created havoc in Manipur. We will not allow it to happen in Assam or in Northeast India again. There are also some other laws which are not in our favor. These are against our people. So these things, because everything in the we do not know, we tribal people, usually we do not know. But everything is, administration is done by law, through law. There are different laws for every department or for every action to be taken. So the laws are very important. Really, when Anand Sharma came, we submitted memorandum and we demanded that in Dimhasao or in Karbi Anglong, we have our own
पंचायत अंडर आर्टिकल 243D, इट इज सेड पंचायत मीन्स बाय व्हाट एवर नेम कॉल्ड. सो इन डिमासाओ फॉर डिमासा पीपल इट इज राजी नाइसोखो इज द पंचायत एंड फॉर कुकी पीपल तुलसुंग वाइसा इज द पंचायत एंड फॉर गारो इट इज आखिंग नकमा एंड इट इज फॉर खासी इट इज दरबार्स नंग एंड फॉर कार्बी पीपल इट इज शेरवान केप. दिस आर कॉन्स्टिट्यूशनली परमिटेड टू बी फॉर्म एंड अकॉर्डिंग टू सिक्स शेड्यूल ऑल्सो एट पैराग्राफ इन पैराग्राफ 3 क्लॉज EFG, it is written. Now, therefore, when Constitution has allowed us, or rather directed us, not only allowed, but directed us to have our own panchayat, why we are not allowed, why our people are not carrying it out here? So, my work, or the work of our tribe people here is to fight, to struggle, to restore our own panchayats here. By whatever name called, and according to Article 243M, panchayat of the plain people, plain tribes, plain people is not allowed here. It is not permitted constitutionally. What the government has done now, imposing panchayat in Dimahasao, is unconstitutional and it is illegal. Not only that, it is destructive to our people because it will wipe out our cultural. Culture and everything. So we will fight against this. When I win election, I will do it. And this thing we have submitted to Anand Sharma, it is in his report also, it is written. Whatever I have written is there in his report also. So I will fight in parliament that the portion which I have written must be accepted in parliament. The motto of your party is to safeguard the sixth schedule, Article 244A. Yes. Yes. The opposition leader Rahul Gandhi recently or previously in last election also he has given his word and there's a video of him that he will safeguard Article 244A and he will not allow CAA to enter in hilly areas, means tribal areas. Mm. So what is the difference between your party and Congress? We have actually it is not Congress Congress aim, but because we have forced them to say. I have talked to Rahul Gandhi recently, and he also agreed whatever I said. He said he also will fight with us to create Article 244A, that is autonomous state, for either separately for Dimasao or jointly with Karbi Anglong. That we will do it, and Rahul Gandhi has also agreed. It is not their own. We asked them to do it. But we are thankful to his grandmother, because it was during his grandmother's time, during Indira Gandhi, that Article 244 was created. So, we have seen that Congress is also supporting Article 244A, and your party, APHLC, which is a grain old party. So, both the parties have given their candidate. So, what do you feel? If the difference with Congress and us is like this. Congress is a national party. They have got high command. They have to look the feeling of the people in different areas. So, they will go on saying that we will implement 244A but for the last 20-30 years they have not implemented. And it was because of APHLC, a regional party, 244A was created. It is not because of Congress, but because of APHLC. In 1969, it was done. So if we see the manifesto of different parties, national parties, BJP, Congress, whoever, in every election they would give a plot for Article 244A. But why? During the time of election only, they are giving their words. Because from inside, they do not want to do it. Whereas for us, 244A is
द एंड ऑल एंड बिगिनिंग ऑल फॉर अस. दिस इज एवरीथिंग फॉर द टाइम बीइंग. आफ्टर दैट वी हैव सो मेनी अदर थिंग, बट फॉर द टाइम बीइंग, बिकॉज सिक्स शेड्यूल इज ए वेरी गुड वन इफ द स्टेट गवर्नमेंट डू नॉट डिस्टर्ब अस. दिस इज द प्रॉब्लम, बिकॉज इन सिक्स शेड्यूल we do not have our governor. The governor do not listen to us, do not listen to the voice, the decision of the council. He actually, as per sixth schedule paragraph 20 BA, the governor should listen to the council, but since the governor is appointed with the agreement of the state government, so he is afraid of the state government. Now therefore we need autonomous state where we will have our own governor, then we will be able to implement the sixth schedule properly. Sir, it has been seen that the opposition has been portraying your image as anti non tribal, so your say on this? It is not anti non tribal. We have got with us the Khilonjia, that is indigenous Assamese, Oromia, that is not Assamese but Oromia. Oromia includes so many other communities, you know it. But we do not want the people who has migrated, mainly from Bangladesh, I think. That their migration is a problem for us. It is not only for us. NRC, those people whose name is not in the NRC, and this other thing, we do not want to go into communal thing about that. Now during election we cannot say all these things. Sir, what will be your stand regarding those old settlers before the formation of council or after the formation of council? They are allowed to stay. It is written there. Those who have been here before 1938, that is 12 years from the commencement of sixth schedule, they are allowed to stay. They have got no problem. And others, they can do business, but they may not be allowed to have their land patta and political rights. In the political rights in the council, in the autonomous council, but they can vote in parliamentary election and assembly election. Sir, lastly, I want to ask something. You were the principal secretary of BTC council. Last yes. Time. So when there was agreement between those who have settled down for a good purpose, there was a provision that until 2001, those who have settled, they will be given a residential like PRC. So what will be your stand for those people who are residing here, because most of the people, they don't have land outside? That one, that BTC, when it was framed, I was not there. I joined only in 2008. So at that time, that is in the end of, so to say, my career also. So I did not look into it and I was not responsible for those things.